नमस्कार, मैं हूं अमित कटोच। स्वागत है आपका आपके अपने चैनल बेसिक मैथ जीके विद अमित में। आज 2 अगस्त 2021 है और ये जो है बैच नंबर 3rd और 4th का JIT पोस्ट कोड 817 का पेपर है। सबसे पहले जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वह चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि आप PDF डाउनलोड करते हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं। नेक्स्ट टाइपिंग टेस्ट की बात करते हैं तो ये बैच नंबर 5 और 6 का है। इसमें जो टोटल 1699 1699 जो है टोटल स्टॉक हैं, और दोनों टाइपिंग टेस्ट के लेवल की बात करें तो दोनों ही मीडियम लेवल के हैं। अगर आप प्रैक्टिस करते रहेंगे तो आपका जो है आराम से जो है क्लियर हो जाएगा, क्योंकि बार बार जो है वर्ड रिपीट हो रहे हैं। अगर आपने हमारी वीडियो नहीं देखी है जिसमें हमने बताया है कि कौन से वर्ड जो बार बार रिपीट हो रहे हैं, आपको जो है इन सभी की PDF जो है इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक में मिल जाएगी। और अगर आप अदर वीडियो भी देखना चाहते हैं तो उनके लिंक भी आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।